हेलो व्यूअर्स, मैं हूं कौशल शर्मा। आपका स्वागत है कौशल शर्मा के इस यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पावर पॉइंट के अंदर किसी स्लाइड में हम ट्रांजिशन इफेक्ट कैसे डालते हैं। व्यूअर्स, ट्रांजिशन इफेक्ट क्या होता है? जब हम किसी स्लाइड को डिस्प्ले कराते हैं तो जब एक स्लाइड के बाद जब दूसरी स्लाइड आती है तो जो आपको एनिमेशन दिखाई देता है तो वो इफेक्ट ट्रांजिशन इफेक्ट कहलाता है। तो आइए देखते हैं इसको हम कंप्यूटर के ऊपर कि किस तरह से इससे हम पावर पॉइंट के ऊपर लगाते हैं। आइए, पावर पॉइंट की ये हमने फाइल खोल रखी है। इसमें आप बहुत सारी स्लाइड्स देख रहे हैं अलग अलग तरह की। अभी हम इस पावर पॉइंट की फाइल को जब डिस्प्ले कराएंगे F5 प्रेस करके, तो ये देखिए यहां पर अभी कोई भी इफेक्ट हमें दिखाई नहीं दे रहा है। अब इसमें हमें कोई भी इफेक्ट डालने हैं तो इसके लिए हमें जाना होगा यहां ट्रांजिशंस में। तो ये देखिए यहां पर आपको बहुत सारे इफेक्ट्स दिखाई दे रहे हैं। अगर हम यहां पर क्लिक करें तो यहां आपको सबटाइटल, एग्जिटिंग और डायनेमिक कंटेंट्स के इफेक्ट दिखाई दे रहे हैं, जो कि अलग अलग तरह के इफेक्ट्स होते हैं। अब इन इफेक्ट को हम किसी भी स्लाइड पर इंप्लीमेंट करना चाह रहे हैं, देखना चाह रहे हैं कि कौन सा इफेक्ट किस तरह का आएगा। तो यहां पर जैसे अभी हम ये फेड इफेक्ट पर क्लिक करें तो ये देखिए इस तरह का इफेक्ट आपको दिखाई दे रहा है। अगर हम यहाँ पुश इफेक्ट पर क्लिक करते हैं तो पुश इफेक्ट आपको इस तरह का दिखाई दे रहा है। वाइप इफेक्ट पर क्लिक करें तो यह इस तरह का दिखाई दे रहा है। यानी यहाँ पर जो भी इफेक्ट हम ले रहे हैं वो इफेक्ट वहां पर हमें यहाँ अभी प्रीव्यू के रूप में दिखाई दे रहा है। अब हम यहाँ पर कैसे जान पाएंगे कि किसी भी स्लाइड पर हमने ट्रांजिशन इफेक्ट डाला है या नहीं डाला है? तो इसके लिए यहाँ पर इस पोजीशन पर अगर आप देखें तो एक इस तरह का आपको ये निशान दिखाई दे रहा है। तो ये निशान हमें ये दिखा रहा है कि इस स्लाइड में ये ट्रांजिशन इफेक्ट डल चुका है, जबकि ये नीचे वाले स्लाइड में आप देख रहे हैं कि इस तरह का कोई साइन नहीं है और इस वाली स्लाइड में भी कोई ऐसा साइन नहीं है। अभी हम इस स्लाइड को डिस्प्ले कराएं तो ये देखिए हमने पहली स्लाइड जो इफेक्ट हमने डाला था वो इफेक्ट अब हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जबकि और स्लाइडों में ये इफेक्ट नहीं है। अगर हम कोई ट्रांजैक्शन इफेक्ट दूसरी स्लाइड पर डालते हैं तो सबसे पहले उस स्लाइड को आप सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ ट्रांजिशंस पर जैसे अब हम यहाँ पर डालना चाह रहे हैं कुछ, अभी हमने यहाँ सबटाइटल के इफेक्ट डाले थे पहली स्लाइड में, यहाँ पर हम एग्जिटिंग इफेक्ट डालना चाह रहे हैं। तो एग्जिटिंग इफेक्ट में जैसे हमने मान लो ये वाला लिया तो ये देखिए इस तरह का इफेक्ट इसमें हमें दिखाई दे रहा है। अगर हम ये चेक बोर्ड लेते हैं तो इस तरह से ये इफेक्ट चेक बोर्ड वाला इफेक्ट आ गया इसमें। ब्लाइंड इफेक्ट लेते हैं तो ये ब्लाइंड इफेक्ट इसमें इंप्लीमेंट हो गया। तो आप देखिए कि जिस तरह का इफेक्ट हम ले रहे हैं वहां पर वो इफेक्ट हमें दिखाई दे रहा है। ये रिपल, हनी, ये देखें तो इस तरह के इफेक्ट ये एग्जिस्टिंग इफेक्ट हैं। अगर हम तीसरी स्लाइड को सिलेक्ट करते हैं और यहां पर अब ये हम कुछ डायनामिक इफेक्ट डालना चाह रहे हैं तो ये देखें इस तरह से ये इसमें डायनामिक इफेक्ट है। जैसे ये अलग अलग तरह के डायनामिक इफेक्ट है। तो जिस तरह की आपकी आवश्यकता है आप उसको जितना खूबसूरत आपकी स्लाइड को बनाना चाहते हैं वो इफेक्ट आप यहां से सिलेक्ट करके इस तरह से आप ले सकते हैं। ये जो इफेक्ट आपने डाले हैं यहां से आप उनमें साउंड डाल सकते हैं कि एक स्लाइड से जब दूसरी स्लाइड में जाएं तो कौन सा साउंड आए। तो जैसे हमने पहली स्लाइड में ये वाला साउंड डाल दिया, दूसरी स्लाइड को हमने सिलेक्ट किया और यहां पर हमने इस तरह का साउंड डाल दिया। अब हम इसको शो कराएं तो ये देखिए जो हमने साउंड इफेक्ट डाला था वो साउंड इफेक्ट आ रहा है और जो ट्रांजैक्शन इफेक्ट हमने डाले थे वो ट्रांजैक्शन इफेक्ट आ रहा है। अब हम जब क्लिक करेंगे तो ये देखिए वो ट्रांजैक्शन इफेक्ट आ रहा है और जो हमने साउंड डाला था वो साउंड भी इसमें आ गया। अगर किसी स्लाइड का ड्यूरेशन चेंज करना है तो इसके लिए आपको
इस ऑप्शन का यूज करना होगा। यहां से किसी भी स्लाइड का ड्यूरेशन को हम यहां से चेंज कर सकते हैं। यहां पर ये इफेक्ट ऑप्शन देख रहे हैं, ये होता है व्यूअर्स किसी भी स्लाइड का डायरेक्शन चेंज करने के लिए। जैसे कोई भी इफेक्ट जब हम दे रहे हैं, अगर कोई इफेक्ट राइट साइड से आ रहा है तो यहां जाके यहां राइट की जगह उसको लेफ्ट कर सकते हैं, टॉप कर सकते हैं, बॉटम कर सकते हैं। जिस तरह का आपने ट्रांजिशन इफेक्ट लिया है तो उसी से रिलेटेड उसके कुछ पर्टिकुलर ऑप्शंस मिलेंगे जिससे आप उसका डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं। लेफ्ट है तो राइट कर सकते हैं, या टॉप कर सकते हैं, बॉटम कर सकते हैं। तो ये अलग अलग तरह के ऑप्शंस इसके अंदर मिलेंगे। अगर किसी स्लाइड से ये ट्रांजिशन इफेक्ट आपको हटाना है तो इसके लिए आपको ये ट्रांजिशन पर क्लिक करना होगा और यहाँ सबसे पहले ये नन लिखा हुआ है, इस पर आप जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो ये देखिए यहां से वो इफेक्ट हट गया है। तो व्यूअर्स, आपने देखा कि पावर पॉइंट की स्लाइड में हम किस तरह से अलग अलग तरह के ट्रांजिशन इफेक्ट डाल सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और इस वीडियो को शेयर करें दूसरों के लिए, जिससे इसका नॉलेज दूसरों को भी मिले। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें इस बेल आइकन के साथ, जिससे जब भी हम नई वीडियो बनाएंगे तो वो वीडियो सबसे पहले आप देख पाएंगे। धन्यवाद।